شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى محترم بزرگوں بھائیوں یہ میں نے تین چار آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں یہ بہت ہی مختصر انداز میں ہمیں نصیحت کرتی ہیں اور انسان کیسے جنت میں جانے والا بن سکتا ہے اور کس طریقے سے وہ جہنم سے بچ سکتا ہے اس کے بارے میں یہ آیتیں روشنی ڈالتی ہیں کہ جنت میں جانے کا نسخہ کیا ہے اور جہنم سے بچنے کا راستہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا کہ جو حد سے آگے بڑھا, جس نے حد سے تجاوز کیا اور دنیا کو ترجیح دی تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگی. اور وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جو شخص اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کو خواہشات سے روکا تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی. تو دو باتیں ہیں دونوں طرف, کہ سرکشی کرنا, بغاوت کرنا, اپنی حد کو نہ سمجھنا, اور جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے دائرہ بنایا ہے, جو اس کے لیے خط کھینچا ہے, اس خط میں نہ رہنا, اس سے آگے بڑھنا اور دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ لینا, یہ جہنم میں جانے کا راستہ ہے, جہنم میں جانے کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دائرہ متعین کر دیا ہے کہ تمہیں اس دائرے میں رہنا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کا خالق ہے, اس نے جو دائرہ بنایا ہے وہ اس کے لیے کافی ہے اور وہ اس کے لیے ضروری بھی ہے. اگر اس میں نہیں رہے گا وہ تو وہ اپنا نقصان کرے گا, دنیا کے اعتبار سے بھی, اپنی انسانیت کے لحاظ سے, اپنی فطرت کے لحاظ سے. اللہ تعالیٰ نے وہ دائرہ تنگ نہیں بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جتنی چیزیں بنائی ہیں وہ سب انسان کے فائدے کے لیے ہیں. آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے کیا کیا بنایا. یہ آسمان کا سائبان اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے تان دیا ہے, یہ زمین کا فرش بچھا دیا ہے, سورج اور چاند کے قمقمے لگا دیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اور زمین سے اللہ تعالیٰ نے ہماری غذا کا نظم فرما دیا ہے, زمین ہماری غذا نکالتی ہے. آپ دیکھیے کہ کیسے کیسے پھل آپ کھاتے ہیں, یہ کس نے بنائے؟ یہ بغیر نظام کے یہ خود بخود ہو گیا کہ انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے, اور ہر مزاج کے لیے, کہ اگر کسی کا گرم مزاج ہے تو وہ یہ پھل کھائے, کسی کا ٹھنڈا مزاج ہے تو یہ کھائے, کسی کے قبض ہے تو یہ کھائے, کسی کے دست ہے تو یہ کھائے. اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی چیزیں رکھی ہیں. تو
फिर अल्लाह तबारक व ताला ने फरमा दिया है कि तुम्हें अल्लाह की इताअत करना है। उसमें अल्लाह ताला ने हलाल और हराम का फ़र्क रख दिया है, जायज़ नाजायज़ कि अल्लाह ताला ने हुदूद बना दी हैं कि देखो तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने हलाल को तंग नहीं किया है और अल्लाह ताला ने जायज़ को भी इतना वसी रखा है। तो बहुत ही बदकिस्मत है वो इंसान के जो अल्लाह ताला की हलाल को छोड़कर हराम के करीब जाता है, जायज़ को वो अपने लिए काफ़ी नहीं समझता, नाजायज़ जाता है। ये इंसान की बड़ी हिरमा नसीबी है और उसकी बदकिस्मती है और उसका एक टेढ़ा मिजाज है कि वो हराम से अपनी प्यास बुझाना चाहता है, हराम से वो अपने दिल की तस्कीन चाहता है। यही जो इतनी पाकीज़ा पाकीज़ा चीज़ें हैं ये इंसान इस्तेमाल नहीं करता और जो मुज़िर चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करता है, शराब के करीब जाता है, वो ज़रर वाली चीज़ें अल्लाह ताला ने हराम की हैं जिसमें इंसान के लिए नुकसान है। तो शराब ये अल्लाह ताला ने क्यों हराम की है, इंसान की फितरत के ख़िलाफ़ है ये। जो अल्लाह ताला ने गोश्त हराम किए हैं, खिंजीर का गोश्त है, दरिंदों का गोश्त है, वो इंसान की फितरत के ख़िलाफ़ है, लेकिन कुछ लोग वो हलाल का ख़्याल ही नहीं करते हैं, वो हराम में जाते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान की कोई भी ज़रूरत ऐसी नहीं रखी है जिसको पूरा करने का निज़ाम नहीं बनाया अल्लाह तबारक व ताला ने, हर ज़रूरत को पूरा करने का अल्लाह ने निज़ाम बनाया है। अल्लाह ने इंसान के लिए निकाह का तरीक़ा रखा है, लेकिन आजकल आप देखिए कि लोग निकाह को छोड़कर वो सिफाह की तरफ जाते हैं, यानी जिना और नाजायज़ ताल्लुकात की तरफ जाते हैं, उसमें उनको तशफ़ी मिलती है। हालांकि अल्लाह ताला ने हनीम मरिया चार चार निकाह की इजाज़त दी अल्लाह तबारक व ताला ने। तो फ़राइज़ को छोड़ते हैं, ये भी हराम काम हो जाता है। जो फ़र्ज़ चीज़ें हैं अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ की हैं उनको छोड़ना, अगर जैसे रोज़े में आप खाएंगे, रोज़े के दिनों में, रमज़ान के दिनों में अभी जो आने वाले हैं, अगर कोई शख्स रमज़ान के दिन में अगर खाएगा, दूध पिएगा या पानी पिएगा या शरबत पिएगा, तो वो हराम होए उस वक्त उसके लिए, क्योंकि अल्लाह का फरीज़ा है। लेकिन कुछ लोग इस बात का ख़्याल नहीं करते हैं। नमाज के वक्त में अगर आप सो रहे हैं, नमाज के वक्त में आप अपनी दूसरी ज़रूरत पूरी कर रहे हो, नमाज का होश नहीं है आपको, तो हराम काम हो रहा है वो। हालांकि अल्लाह तबारक व ताला ने ख़ुद इजाज़त दी है इंसान को कि आप नमाज अदा कीजिए, फिर आप रिज़्क की तलाश में निकल जाइए। इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फ़सअउ इला ज़िक्रिल्लाह, जब जुमे की अज़ान हो जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो, और जब नमाज पूरी हो जाए फ़ंतशिरू फ़िल अर्ض वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, फिर ज़मीन में फैल जाओ, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। लेकिन अक्सर आप देखते हैं कि रिक्शा चलाने वाले हमारे, दुकान पर बैठने वाले और सीने वाले टेलर और भी जॉब करने वाले अपनी अपनी कंपनियों में, हालांकि बहुत सारे लोगों का कोई वो नहीं है पाबंदी का मसाला, उनका अपना निज़ाम है, ज़ाती निज़ाम है, लेकिन कहते हैं कि हमको वक्त नहीं मिलता है। अगर कोई आपके ऊपर ज़रूरी आ जाए, अगर किसी को अस्पताल में ले जाना हो, आपके ख़ुद की बीमारी हो, तो फिर वक्त मिलेगा, तो अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म को पूरा करने के लिए वक्त नहीं मिलता है। आदमी अपना वक्त जैसे मुनज़्ज़म कर ले, वक्त मुनज़्ज़म हो जाता है। आप सुबह देर से उठते हैं और आप उसी को अच्छा समझते हैं, हालांकि इस्लामी निज़ाम क्या है कि हम सुबह फजर से पहले उठ जाएं, लेकिन हमने निज़ाम ही बदल दिया। अल्लाह ताला ने जो दायरा बनाया था उसको छोड़ दिया हमने। अब रात में लोग फजूल मशगूलियात में मुलव्वस रहते हैं, मोबाइल की मशगूलियात है, टीवी की मशगूलियात है, गपशप है,
हालांकि हदीस शरीफ में आता है कि काना यकरहु नौम कबल इशा वल हदीस बादहा, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से पहले, इशा की नमाज से पहले सोने को, बिस्तर पर जाने को ये नापसंद करते थे, और इशा के बाद बातचीत और गपशप और लहो लाइब और तफरी मशगलों को आप नापसंद करते थे। लेकिन हमारा निज़ाम ऐसा उल्टा है, ऐसे हम इस दुनियावी धारे में हम फंसे हैं कि इशा के बाद हमारा जो मेन तफरी का मूड होता है, जिसमें हमारी तबीयत खिलती है और बहुत ज़्यादा हम को खुशी महसूस होती है, वो इशा के बाद का रहता है। तमाम काम करने में, किसी से मिलने में, बातें करने में, मोबाइल चलाने में इंसान को इशा के बाद मज़ा आता है। ये शैतान ने करवाया है। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा के बाद सिर्फ सोने को पसंद फरमाया। या इल्मी आप मशगूलियत रख सकते हैं, दीन की मशगूलियत रख सकते हैं, क्योंकि उसमें आप लगेंगे तो नमाज नहीं छूटेगी, क्योंकि जब आप दीन ही के लिए कर रहे हैं तो आपकी नमाज की तरफ तवज्जो होगी। लेकिन अगर आपने मोबाइल का मशगला शुरू कर दिया, गपशप शुरू कर दिया, अब आप 12 एक बजे तक आप उससे छुटकारा नहीं पा सकेंगे। 2 भी बज सकते हैं, 3 भी बज सकते हैं। चुनांचे आप देखिए हमारे जो है अक्सर लोग, वो रात में कितनी देर से सोते हैं। बेचारे माँ बाप परेशान हैं कि नौजवान, वो हमारे बच्चा कहाँ है, वो आते हैं आराम से अपने मशगूलियात से, और घर में भी अगर हो तो घर में भी नहीं सो रहे हैं। अब ये इससे सेहत भी बिल्कुल बर्बाद हो गई है इंसान की। जो बीमारियाँ हुई हैं वो क्यों हुई हैं? यही हमने अल्लाह का निज़ाम बदल दिया है ना, कि अल्लाह ताला ने वजअलल लैला लिबासं वजअलन नहारा मआशा, अल्लाह ने लिबास बनाया था। ये अंधेरा क्यों रखा अल्लाह ताला ने, दिन में उजाला क्यों रखा, ये सूरज का निज़ाम क्यों बनाया? इसमें सुकून मिलता है इंसान को, सोने के लिए अल्लाह ताला ने बनाया। लेकिन इंसान ने इसको बदल दिया और सुबह फिर वो 12 एक बजे से पहले नींद नहीं खुलती उसकी, जब 3 बजे सोता है। तो सेहत भी गई और अल्लाह ताला ने जो फ़र्ज़ की थी नमाज हम पर, वो नमाज गई हमारी फजर। फिर पूरा दिन मुतासर रहेगा, मनहूसियत रहेगी, क्योंकि शैतान जब सो जाता है इंसान के 3 गिरह लगाता है, मंत्र पढ़ता है कि बहुत लंबी रात है सोता रहे। 2 बजे सोएगा तो कहेगा अब तो रात हुई, और वो फिर अगर अल्लाह का नाम लेता है सुबह उठ करके, वुज़ू करता है, फिर नमाज अदा करता है, तो 3 गिरह खुल जाती है उसको। और नहीं तो फिर वो सुबह अल्लाह का जिक्र नहीं करता, नमाज अदा नहीं करता, बल्कि हदीस में तो तहज्जुद के लिए आता है ये जो बात हम कह रहे हैं। तो फिर वो खबीस और बिल्कुल मनहूस शक्ल में होता है, पूरा दिन उसका खबासत के साथ, और बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, उसकी तबीयत में इंशिरा नहीं होता है, ऐसा गुजरता है। और जो लोग सुबह की नमाज अदा करते हैं और अल्लाह का जिक्र करते हैं, वो बहुत मुनशरे रहते हैं, उनका निज़ाम बहुत अच्छा रहता है, उनकी सेहत बहुत अच्छी रहती है। तो अल्लाह ताला ने जो हमारे लिए निज़ाम बनाया था, ये सब अल्लाह ने 5 नमाजों का वक्त है, ये बहुत अच्छा इंसान का निज़ाम है। अगर हमारा निज़ाम ऐसा बन जाए कि नमाज से हम हर चीज़ शुरू करें, कि हमारा दिन कब से शुरू होगा, फजर की नमाज से शुरू होगा, और जोहर के बाद हमारा ये फुला काम होगा, असर के बाद हमारा फुला काम होगा, मगरिब के बाद फुला काम होगा, इशा के बाद हमारा सोने का काम होगा, तो हर चीज़ को हम अपने नमाज के निज़ाम से जोड़ें, तो ये अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान के लिए ये नमाज को अवकात के साथ मुतय्यन किया है। इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, नमाज जो वक्त के साथ है, अगर कुछ कोई पढ़ते भी हैं नमाज तो वक्त निकाल के पढ़ते हैं। फजर जब आपने 6:45 के बाद पढ़ेंगे आजकल, तो नमाज वक्त पर नहीं होगी। जोहर की नमाज अगर आप पढ़ेंगे 3:30 बजे, तो नमाज का वक्त निकल गया। असर की नमाज गुरूब आफ्ताब जब होने लगेगा तब पढ़ेंगे 10-15 मिनट पहले, तो नमाज का वक्त जो मेन वक्त था, अफजल वक्त था, वो तो निकल गया। तो नमाज का जो जमात, इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने जमात की ताकीद की है कि एक निज़ाम बने, एक माहौल बने। तो हमको
अल्लाह ताला का दायरा समझना चाहिए। अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या दायरा बनाया। फअम्मा मन तगा, जो अपने दायरे से बाहर गया, अल्लाह ताला के निज़ाम को उसने नज़रअंदाज कर दिया और अल्लाह तबारक व ताला से बगावत की, सरकशी की, हदूद से आगे बढ़ा, दुनिया को सब कुछ समझा, तो जहन्नम उसका ठिकाना होगी। अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी, और जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरा, अल्लाह के सामने खड़े होने से कि हमको दुनिया ही में नहीं रहना है बल्कि एक दिन अल्लाह ताला के सामने जाना है। अल्लाह ताला पूछेगा कि ला तज़ूलु क़दमा अब्दिन यौमल क़ियामा, क़यामत में बंदा टल नहीं सकेगा अल्लाह के दरबार से, हत्ता युसअला अन उम्रिही फ़ीमा अफ़नाह, के उससे पूछा जाएगा कि ये उम्र कहाँ बिताई थी तुमने, कहाँ गंवाई थी। व अन मालिही मिन ऐन इक्तसबहु व फ़ीमा अन्फ़क़हु, और माल तुमने कहाँ से कमाया था, कहाँ लगाया, ज़कात अदा की कि नहीं की तुमने माल की, और हलाल से कमाया था या हराम से कमाया था। झूठ करना, झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना माल में अपने, और मिलावट करना, हर काम को खयानत के साथ करना, ये आज हमारा शियार बन गया है। लोग कहते हैं कि इसके बगैर काम ही नहीं चलता है, ये अल्लाह की हद को फलांगना है। खालिस चीज़ मैसर नहीं है इंसान को, क्योंकि इंसानों ने अल्लाह के निज़ाम को बिगाड़ दिया। ना खालिस दूध मिलता है, ना खालिस शहद मिलता है, ना खालिस दूध दही, कोई चीज़ खालिस नहीं मिलती। क्यों? सब मिलावट आम हो गई है, हर शख्स ये कर रहा है। अल्लाह के निज़ाम को बिगाड़ दिया इंसान ने। अल्लाह के सामने खड़े होने का डर नहीं है कि अल्लाह के सामने जाना है, मुंह दिखाना है। तो अल्लाह पूछेगा ये उम्र कहाँ बिताई थी तुमने, और माल कहाँ से कमाया था, कहाँ खर्च किया। अल्लाह ताला ने माल कैसे कमाना है ये भी बताया है, और कैसे खर्च करना है ये भी बताया है, कि सब हुकूक हैं, गरीबों के हुकूक हैं, जिसको ज़कात की शक्ल में अदा करना है, सदक़ात की शक्ल में अदा करना है, माँ बाप के हुकूक हैं, रिश्तेदारों के हुकूक हैं, बीवी बच्चों के हुकूक हैं, और इंसान फजूल खर्ची में कर देता है खर्च। ये सब हद से तजावुज़ करना है। आप देखिए, शादी में खर्च करने को ज़रूरी समझ लिया इंसान ने, और ज़कात को अदा करना ज़रूरी नहीं समझा। कहते हैं ये तो मजबूरी है शादी में खर्च करना, इतना पैसा बहाया जाता है शादियों में बिल्कुल इसराफ़ और फजूल खर्ची की तरीके से, और ज़कात अदा नहीं की जाती है। अगर ज़कात अदा करे तो कोई गरीब ना रहे महल्ले में, अगर इसी महल्ले के मालदार ज़कात अदा करें तो ये महल्ला ख़ुद कफ़ील हो जाए, कोई आदमी भूखा नहीं रहेगा जिसकी ज़रूरत पूरी ना हो, हर ज़रूरत पूरी हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह का निज़ाम ऐसा है। तो अल्लाह के निज़ाम को इंसान ने छोड़ दिया, इसलिए परेशान है। तो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरा, फिर पूछा जाएगा वन इल्मी माज़ा अमीला के फ़ी, के तुम जो जानते थे बातें, जो तुमने सीखा था उस पर क्या अमल किया। तुमको बहुत सारी बातें मालूम थी, दीन की बातें मालूम थी, उन पर अमल किया कि नहीं किया, ये जवाब देना पड़ेगा। तो जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरा, व नहन नफ्स अनिल हवा, और ख्वाहिशात से अपने नफ्स को रोका, ये है बात। नफ्स तो चाहता है कि ऐसा कर लें, आज़ादी चाहता है कि क्या हलाल क्या हराम, मज़ा आता है उसमें, लेकिन नफ्स को रोका कि नहीं, रमज़ान में हम खा नहीं सकते दिन का रोज़ा, छोड़ नहीं सकते रोज़ा, नमाज के वक्त हम ये काम नहीं कर सकते, नमाज पढ़ना है, हम ये शराब पी नहीं सकते, हम ये हराम काम कर नहीं सकते, नफ्स को रोकना पड़ेगा। नफ्स अल्लाह ताला ने बनाया है और एक शैतान बनाया है, ये दोनों चीज़ें, बाहर से शैतान और अंदर से नफ्स, ये दोनों चीज़ें इंसान को ये दावत देते हैं गुनाह की। अगर इंसान अपने नफ्स से मुकाबला करे और शैतान से मुकाबला करे, सबसे पहले नफ्स से मुकाबला करना पड़ेगा, कि ये नफ्स, ये सबसे पहले इंसान को ये अल्लाह की मुखालफत की तरफ आमादा करता है। इन नफ्स अलअम्मारतुम बिस्सू, गुनाह का हुक्म देता है। लेकिन अगर किसी ने इस नफ्स को अच्छा बना लिया तो फिर उसका नफ्स पाकीज़ा हो जाता है, फिर उस पर कोई बार नहीं होता, फिर जब वो रोकता है, बुराइयों से रोकता है, तो फिर वो रुक जाता है सीधा। जैसे अगर घोड़ा है, अगर आपने उसको सीधा लिया, वो बस इशारे में चलता है, फिर इसी तरीके से इस नफ्स को सिधाना पड़ता है, ये भी अड़ियल है, अगर उसको सिधाया नहीं गया बस वो
इधर उधर जाता रहता है, वो बहुत सारे घोड़े होते हैं ना, काबू में नहीं आते, वो कहीं भी कुदा देते हैं। तो ऐसे ही इंसान का नफ्स भी अगर काबू में नहीं रखा उसने, तो ये अड़ियल हो जाएगा, ये इंसान को हलाकत में ले जाएगा। और अगर उसने अपने आप को काबू में रखा तो फिर वो बिल्कुल सही रास्ते पर चलेगा, इशारे पर चलेगा, शरीयत का पाबंद बनेगा। वरना नफ्स आनी लवा, तो जिसने नफ्स को ख्वाहिशात से रोका, फ़ैनल जन्नत ही अलमावा, तो जन्नत उसका ठिकाना होगी। ये इंसान को सोचना चाहिए जब नमाज का वक्त हो जाए कि नफ्स में नहीं आएगा कि हम नमाज पढ़ें वुज़ू करके, लेकिन अपने नफ्स को आमादा करें, नहीं, हमें अल्लाह की इताअत करना है, ठंडा पानी है लेकिन हमें वुज़ू करना है, नमाज अदा करना है, फजर में उठने का दिल नहीं चाहेगा लेकिन अपने नफ्स को रोके, नहीं, ये इस वक्त नींद ये हराम है, सोना हराम है, अपने हमको नींद से रोकना है अपने नफ्स को, मस्जिद में जाना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें चंद बातें बताता हूँ जिनसे अल्लाह गुनाह मिटाएगा और दराजात बुलंद करेगा, यमहुल्लाहु बिल खता व यरफउ बिह दराजात। साहबा ने कहा ज़रूर बताइए। आपने फरमाया कि नापसंदीदगी के बावजूद वज़ू को पूरे तरीके से करना, इस बागुल वज़ू अलल मकारे, कितनी परेशानी होती है वज़ू करने में सर्दी में, फरमाई ये है अमल करने का, इससे अल्लाह ताला दर्जे बुलंद करे, गुनाह मिटाएगा। नापसंदीदगी के बावजूद अच्छे तरीके से वज़ू करना, फिर कसरतुल खुता इलल मसाजिद, मस्जिद में बार बार जाना आना, हर नमाज में जाए, ये नहीं कि घर ही में पढ़ ली ठंडक है, नहीं, मस्जिद में जाना आना, कसरत, ज़्यादा से ज़्यादा कदम बढ़ाना। तीसरी बात, इंतज़ार उस सलात बाद सलात, एक नमाज़ पढ़ी अगली नमाज का इंतज़ार शुरू कर दिया, जोहर पढ़ी असर का इंतज़ार कि जोहर अल्हम्दुलिल्लाह हो गई, अब जोहर पढ़ के आदमी अपने काम में लगा तो फिर मगरिब ही में नींद खुली, होश आया, नहीं नहीं ये नहीं, जोहर पढ़ ली तो अब ऐसा नहीं है कि बस फारिग हो गए, अब असर का इंतज़ार शुरू, असर पढ़ ली मगरिब का इंतज़ार शुरू, मगरिब पढ़ ली ईशा का इंतज़ार, ईशा हो गई अब फजर की फिक्र हो गई कि फजर नहीं छूटना चाहिए हमारी, ये है। तो ये चीज़ें तीनों का नमाज से ताल्लुक़ है, वज़ू का नापसंदीदगी के बावजूद मस्जिद में जाना आना ताकि जमात की पाबंदी रहे तो नमाज़ नहीं छूटेगी, और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार। तो फरमाया इज़ालिकुम रिबात, ये सरहद का जिहाद है, जैसे दुश्मन से बाउंड्री पर जिहाद करते हैं ना, ये अपनी बाउंड्री है नफ्स से, शैतान से, नहीं तो ये लोग आ जाएंगे दीन की हद में, और अगर हम ये काम करते रहेंगे तो अपने दीन को महफूज रखेंगे, हम अपनी बाउंड्री को महफूज रखेंगे। तो ये बात अल्लाह ताला ने हमें बहुत मुख्तसर अंदाज में बता दी कि जो सरकशी करेगा, हद से आगे बढ़ेगा, दुनिया को तरजीह देगा, जहन्नम उसका ठिकाना होगा, और जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरेगा और नफ्स को ख्वाहिशात से रोकेगा तो जन्नत उसका ठिकाना होगी। तो हमें चाहिए कि अल्लाह ताला के अहकाम को समझें, अपने अंजाम को समझें कि हमारी इब्तिदा क्या है, इंतहा क्या है, इसी में जो अल्लाह ने अभी हमें माल दे दिया है, जवानी दे दी है, ताकत दे दी है और वजाहत दे दी, उसमें आदमी ना गुम हो जाए बल्कि अपनी इब्तिदा इंतहा को पहचाने और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फिर दुनिया भी बनाएगा, आखिरत भी बनाएगा, नहीं तो दुनिया भी बर्बाद और आखिरत भी बर्बाद। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी पप्पू भाई हैं, पप्पू भाई हैं, उनके साथ का इंतकाल हो गया। जी अल्लाह ताला मगफरत। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौम अद्दीन। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله تعالى यहाँ हम लोग जमा हुए हैं आपके दीन की बात सुनने के लिए, या अल्लाह इस जमा होने को कबूल फरमा लीजिए, या अल्लाह जो बातें अर्ज़ की गई हैं अल्लाह उसको कहने वालों के लिए और सुनने वालों के लिए अल्लाह ताला मुफीद और नाफे बना लीजिए, या अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाइए, या अल्लाह सही बात समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाइए, बुरी बातों से गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमाइए, या अल्लाह सरकशी से और या अल्लाह नमाज को छोड़ने से
और ये अल्लाह तुझे नाराज़ करने से हमारी हिफाज़त फरमाइए। ये अल्लाह ताला हमारे बुज़ुर्गों की मगफ़रत फरमा दीजिए, जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, जो मोमिन और मोमिनात उनकी बख्शिश फरमा दीजिए, जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाइए। ऐ परवरदिगार आलम दीन का बोलबाला फरमाइए। अल्लाह हमें दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह हमारे जो भाई दुनिया में परेशान है उनकी परेशानियाँ दूर फरमाइए। अल्लाह जो सताए जा रहे हैं, जुल्म का निशाना बनाए जा रहे हैं, अल्लाह ताला उन सबको जुल्म से नजात अता फरमाइए। अल्लाह हमारे जो भाई दीन के लिए लगे हुए हैं उनको मदद अता फरमाइए, उनको फतेह और नुसरत अता फरमाइए। ऐ परवरदिगार आलम अल्लाह हमें अपने फजल व करम से अल्लाह तमाम खैर से नवाज लीजिए, हर शर से हमारी हिफाजत फरमाइए। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رحمن है। हाँ।